TNT Daksh Public School. Hello student, myself Priya, teacher of TNT Daksh Public School. Now I am going to teach English Primer. Book name is English Primer, page number 13, chapter 8. Lesson name is Sound of CH, SH, TH and CK. Sound of CH. CH को हिंदी में CH का हिंदी उच्चारण च होता है, च। CH का हिंदी उच्चारण च होता है, ठीक है। चेन, CHAIN, चेन, CHAIN, चेन, च और इन, चैन, चेन होता है ये, चेन। यू कैन सी चेन। चेन को हिंदी में कड़ी भी कहते हैं और ऐसे नॉर्मली चेन भी कहते हैं। नेक्स्ट, चेयर, CHAIR, चेयर, च एयर, चेयर, ठीक है। चेयर, चेयर को हिंदी में कुर्सी कहते हैं, सबको पता है चेयर को हिंदी में कुर्सी कहते हैं। चाइल्ड, CHILD, चाइल्ड, CHILD, चाइल्ड मीन्स बच्चा। व्हाट इज दिस? चाइल्ड मीन्स बच्चा। नेक्स्ट, लंच, LUNCH, लंच, LUNCH, लंच। लंच दोपहर के भोजन को कहते हैं। दोपहर का जब हम भोजन लेते हैं उसको लंच बोला जाता है। दोपहर के भोजन को लंच कहते हैं। नेक्स्ट, तो ये हो गया साउंड ऑफ CH, यानी CH का हिंदी उच्चारण च होता है। साउंड ऑफ SH, श। साउंड ऑफ SH, SH, श, तलाब्य श, ओके, श। फिश, FISH, फिश, FISH, फिश। फिश मीन्स मछली, फिश मीन्स मछली, सबको पता है। फिश। शिप, SHIP, शिप। SHIP, शिप। You can see ship, ship। शिप को हिंदी में जहाज कहते हैं, पानी में चलने वाला जहाज, न कि हवा में उड़ने वाला। पानी में चलने वाले जहाज को शिप कहते हैं। शूज, SHOES, शूज, SHOES, शूज। शूज मीन्स जूते। आप सभी शूज पहनते हैं। सिप, इसको भी सिप बोलते हैं, SHEEP, शिप। शिप मतलब भीड़। ये शिप नहीं, ये शिप नहीं, ये शिप, SHEEP, शिप मीन्स भीड़, ओके। तो साउंड ऑफ SH क्लियर हो गया। FISH, फिश मीन्स मछली। SHIP, शिप मीन्स जहाज, पानी में चलने वाला जहाज।
SHOES शूज मीन्स जूते, SHEEP शिप मीन्स भेड़। नेक्स्ट, साउंड ऑफ TH, साउंड ऑफ TH, TH का हिंदी में उच्चारण होगा थ, थ। ओके, TH का हिंदी उच्चारण अभी मैंने आप सबको बताया। थ। थ्रीड, THREAD, थ्रीड, थ्रीड मीन्स धागा, THREAD, थ्रीड मीन्स धागा। थंब, THUMB, थंब मीन्स अंगूठा, THUMB, थंब मीन्स अंगूठा। नेक्स्ट, थ्री, THREE, थ्री मीन्स तीन, THREE, थ्री, थ्री मीन्स तीन। ये हो गया साउंड ऑफ TH। क्लियर? साउंड ऑफ CK, CK का हिंदी उच्चारण है क। CK का हिंदी उच्चारण अभी मैंने आपको बताया क। इसको क्या बोलेंगे? क। ओके। DU शिके, DU शिके डक, DU शिके डक, डक मीन्स बतख, डक मीन्स बतख, बतखा, बतख होता है, ठीक है। लॉक, LOCK, लॉक, LOCK, लॉक, लॉक मीन्स ताला, लॉक मीन्स ताला। कॉक, COCK, COCK, कॉक मीन्स मुर्गा, COCK, कॉक मीन्स मुर्गा। फ्रॉक, FROCK, FROCK, फ्रॉक मीन्स फ्रॉक, लड़कियां पहनती है ना फ्रॉक, फ्रॉक मीन्स फ्रॉक, FROCK, फ्रॉक। आप सब समझ में आया होगा, तो आप सब इसे रीड करेंगे और समझेंगे और पिक्चर को देखते हुए इसे अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। थैंक यू।